अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अगर आप अपने घर, दुकान, ऑफिस को महफूज बनाना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए। मैं हूं बिलाल अकरम। आज आपके लिए लेके आऊँ हाईक्विन का 4 कैमरास पर मुश्तमिल एक शानदार सिक्योरिटी पैकेज, जिसके अंदर आपको मिलेंगे हाईक्विन के फुल एचडी कैमरास 2 मेगापिक्सल में नाइट विजन रिजल्ट के साथ। इसके अंदर आपको मोशन डिटेक्शन का फीचर भी मिल जाता है। 4 चैनल डीवीआर मिलेगा फुल एचडी में। 500 GB हार्ड ड्राइव मिलती है इसके अंदर, जो आपको 14 to 15 डेज़ का बैकअप देती है। एक अदर केबल का कॉइल मिलेगा जो प्योर कॉपर के अंदर है। बाकी इंसुलेशन एक्सेसरीज की बात की जाए तो उसके अंदर पावर सप्लाई 5 एम्पेयर की फुल कॉपर में, BNC कनेक्टर्स, पावर सप्लाई, आपको PVC बॉक्स मिल जाते हैं जो वाटर प्रूफिंग के लिए, आउटडोर के लिए इस्तेमाल किए जा सकते हैं आपके। और इसकी वारंटी की बात की जाए तो 2 ईयर रिप्लेसमेंट वारंटी है, कैमरे की भी, DVR की भी, यानी कि टेंशन लेने की ज़रूरत ही नहीं। कोई मसला आता है कंपनी आपको रिप्लेसमेंट वारंटी प्रोवाइड करती है। और ऑल ओवर पाकिस्तान हमारी फ़िलहाल डिलीवरी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। और ऑर्डर करने के लिए हमारी वेबसाइट पर विज़िट करें या बायो में दिए गए नंबर पर रब्ता करें।